রাষ্ট্রীয় একতা দিবস সালনুরুগে তিনি চার সাল উপভোগ রাখর আগুনি এদিন নগর পুলিশ গ্রামন থং নকলাও কাশা বাইনেলি সন্ধ্যাখা থাকে মাঝাখা হাসনি মন্ত্রকরা বিপ্লব কুমার দেব নকারে কুচুপেম দি নাইব থাকর আসানে পান্ধব তি এসর জওয়ান রক বাইরে লিওয়া মাঝা ফাইকা তি আগুনি গুজরাত থাকায় আজকের এই কার্যক্রম রাষ্ট্রীয় একতা দিবস উপলক্ষে দেশব্যাপী যে মোটরসাইকেল র্যালি আয়োজন করা হয়েছে এই কার্যক্রমে মঞ্চে উপস্থিত ত্রিপুরা সরকারের ডিজি শ্রী বিএস যাদবজি, এডিজি পুনতিরস্তগিজি এবং উপস্থিত অন্যান্য পুলিশ আধিকারী এবং মিডিয়ার বন্ধুরা, রাষ্ট্রপুরুষ সর্দার বল্লভভাই প্যাটেল যিনার প্রখর নেতৃত্বে দেশ স্বাধীন হওয়ার পর 565টি অর্ধশাসিত স্বশাসিত রাজ্য ছোট ছোট সেগুলোকে একত্রিতকরণ বিনা যুদ্ধে বিনা রক্তক্ষয়ে সেই মহান ব্যক্তিত্ব আর কেউ নেই, সর্দার বল্লভভাই প্যাটেল। মাননীয় প্রধানমন্ত্রীজি শ্রী নরেন্দ্র ভাই মোদি 2014 ওনার জন্মদিবসটিকে রাষ্ট্রীয় একতা দিবস উপলক্ষে ঘোষণা করেছেন এবং আমরা সেই দিবসটিকে হর্ষ উল্লাসের সঙ্গে বিভিন্ন কার্যক্রমের মাধ্যমে প্রতিবছর পালন করে চলছি। 146তম জন্মবার্ষিকী উপলক্ষে এই র্যালি ত্রিপুরা পুলিশের তরফ থেকে একটি টিম, যেটা যার মধ্যে সংখ্যা 25 রয়েছে, যেনারা 10 দিনে 3,200 কিলোমিটার অতিক্রান্ত করে গুজরাটের কেভাড়িয়াতে সর্দার বল্লভভাই প্যাটেলের জন্মদিবস উপলক্ষে ওনাদের ভাগিদারি নিভাবেন। আমি আশা করি ত্রিপুরা পুলিশের এই নজওয়ান যারা 25 জন বাইক সবারি এই 10 দিন যাত্রা করে কেভাড়িয়াতে পৌঁছবে, তখন ত্রিপুরার সেই পজিটিভিটি এবং আত্মনির্ভর ত্রিপুরার সন্দেশ নিয়ে মাননীয় প্রধানমন্ত্রীর সামনে উপস্থিত হবে। আজকের এই কার্যক্রমে আমাকে আমন্ত্রণ করার জন্য বিএস যাদব, ডাইরেক্টর জেনারেল পুলিশ, এই যে ভাগিদারি, এটা শুধু মোটরসাইকেল রেস নয় বা মোটরসাইকেল যাত্রা নয়, এটা ভারতীয় একতা অখণ্ডতা ও সংহতির মন্ত্র নিয়ে ত্রিপুরা থেকে অন্যান্য রাজ্য, আসাম হোক, ওয়েস্টবেঙ্গল হোক, তার আগে যে রাজ্যগুলো আছে সেগুলো অতিক্রান্ত করে গুজরাট, যেটা সর্দার বল্লভভাই প্যাটেলের জন্মভূমি, সেই ভূমিতে পৌঁছবে। আমি আশা করি সারা ভারতবর্ষ থেকে এভাবে বিভিন্ন প্রান্ত থেকে বিভিন্ন সামাজিক সংগঠন হোক আর সরকারি অর্গানাইজেশন হোক, সেই গুজরাটে পৌঁছবে এবং 31 তারিখ মাননীয় প্রধানমন্ত্রীজির সম্ভাষণের মাধ্যমে দেশের 130 কোটি ভারতবাসীকে উনি সম্বোধন করবেন এবং সর্দার বল্লভভাই প্যাটেলের বলিষ্ঠ নেতৃত্ব আর রাষ্ট্রের প্রতি নিষ্ঠা, রাষ্ট্রবাদ এবং ভারতবর্ষকে একটা শ্রেষ্ঠতম দেশ হিসাবে প্রতিষ্ঠা করার যে উনি স্বপ্ন দেখেছিলেন তাকে সাকার করার জন্য মাননীয় প্রধানমন্ত্রীজি এবং মাননীয় গৃহমন্ত্রীজি রাত দিন দেশবাসীর সেবায় ব্রত রয়েছেন। আর আজকের এই শুভ দিনে, শুভ বিজয়ের দিনে
माननीय প্রধানমন্ত্রী জিকে এবং মাননীয় গৃহমন্ত্রী জিকে অনেক অনেক শুভেচ্ছা জানাই 37 লক্ষ ত্রিপুরাবাসীর পক্ষ থেকে। যে আপনারা যেভাবে কাজ শুরু করেছেন 2014 থেকে আপনি এবং পরবর্তী সময়ে গৃহমন্ত্রী শ্রী অমিত ভাই শাহ 2019-এ সর্দার বল্লভভাই পটেলের সেই মার্গদর্শনে কাশ্মীরের আর্টিকেল 35 হোক ও 370 ধারা হোক আর তার সঙ্গে সঙ্গে 3 তালাক হোক আর অন্যান্য যে সমস্যা সেগুলিকে লাগাতার সমাধান করা ও রাষ্ট্রকে এক দিশা দিয়ে এক শক্তিশালী রাষ্ট্র হিসেবে দুনিয়ার সামনে প্রস্তুত করা সেই কঠিন সংগ্রামে আপনারা ব্রত রয়েছেন। ত্রিপুরা সরকার এবং 37 লক্ষ ত্রিপুরাবাসী আপনার সেই মন্ত্র সবকা সাথ সবকা বিকাশ সবকা সাথ সবকা বিশ্বাস আর সবকা সাথ সবকা প্রয়াস এই তিনটি মন্ত্র নিয়ে ত্রিপুরাও স্বনির্ভর মানসিকতা নিয়ে স্বনির্ভর ত্রিপুরা ও আপনার আত্মনির্ভর ভারত যে আপনার প্রধানমন্ত্র স্বনির্ভর মানসিকতা পজিটিভিটি সেটা নিয়ে ত্রিপুরা কাজ করছে। আমি আশা सुदर्शन दास असिस्टेंट कमांडेंट सर 7 बटालियन टीएस सर आज जो आप लोग रैली निकल रहे हैं ये रैली कहाँ तक जाएगा किस मकसद से ये रैली शुरू किया जा रहा है इसके बारे में थोड़ा बताइए। आप लोग तो जानते हैं कि 31 अक्टूबर 2021 राष्ट्रीय जो एकता दिवस है वो भारत का पहला जो स्वराष्ट्र मंत्री था वो सरदार वल्लभ भाई पटेल उनका 147वां बर्थडे है उसी का उपलक्ष्य में उसका उद्देश्य में जो एक स्टैचू बना यहाँ है वर्ल्ड का सबसे टॉलेस्ट 182 मीटर जो स्टैचू है उस स्टैचू का प्रांगण में बहुत बड़ा अनुष्ठान होने जा रहा है राष्ट्रीय एकता दिवस रैली सेंट्रली हो रहा है। तो हम नॉर्थ ईस्ट त्रिपुरा से हम लोग त्रिपुरा पुलिस और TSR हम लोग का 44 आदमी का एक टीम टोटल 27 बाइक लेके हम लोग उधर हिस्सा में शामिल होने के लिए जा रहे हैं गुजरात में। तो जाने के टाइम पर हम लोग आसाम बिहार UP मध्य प्रदेश होके गुजरात तक हम लोग पहुँच जाएंगे। बिसाइड आप लोग जानते हैं कि 75 ईयर्स इंडिया का जो स्वाधीनता है डायमंड जुबली ये पूरा देश में इंडिया में पूरा है इसको फिरियस प्रोग्राम का माध्यम से पालन कर रहे हैं। तो उसी सिलसिले में त्रिपुरा में भी हो रहा है और उसी का एक पार्ट है हम लोग का जो टीम उधर जा रहा है। सर इससे क्या लगेगा जो देश में तो भिन्नता में एकता है वो और भी मजबूत होगा क्या मैसेज रहेगा? हाँ हम यही बड़ा मैसेज है हम जो राष्ट्रीय एकता दिवस का जो स्टैचू है वहाँ से अगर एक धागा आप खींचेंगे नॉर्थ ईस्ट त्रिपुरा में इससे मालूम होता है हम लोग नॉर्थ ईस्ट त्रिपुरा से भी उस स्टैचू का साथ या राष्ट्रीय एकता दिवस का जो मोटो है उसका साथ जुड़ा हुआ है हमारा नॉर्थ ईस्ट हिली और सुधीर दर्शन मंडली विजया दशमी राज शुभ दिन 2021 के परिप्रेक्ष्य में आयोजित मोटरसाइकिल रैली के शुभारंभ अवसर पर उपस्थित आप सभी का हार्दिक अभिनंदन व स्वागत करता हूँ। इस अवसर पर मुख्य अतिथि के रूप में पधारने के लिए मैं माननीय मुख्यमंत्री महोदय जी का हार्दिक आभार व्यक्त करता हूं कि आपने अपने व्यस्त कार्यक्रम के बावजूद इस अवसर पर उपस्थित होकर हमें अनुग्रहित किया। हमारे बीच आपकी गरिमामय उपस्थिति हम सभी तथा मोटरसाइकिल रैली के प्रतिभागियों को प्रोत्साहित और उत्साहवर्धन करेगी। जैसा कि आप सब जानते हैं सरदार वल्लभ भाई पटेल हमारे देश के एक राजनेता एक राजनीतिक और स्वतंत्रता सेनानी थे जिन्होंने भारत के राजनीतिक एकीकरण में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई। उनका जन्म 31 अक्टूबर 1873 को गुजरात में हुआ था। भारत के राजनीतिक एकीकरण के लिए सरदार वल्लभ भाई पटेल के योगदान को चिरस्थायी बनाए रखने के लिए भारत सरकार ने निर्णय लिया कि 31 अक्टूबर को राष्ट्रीय एकता दिवस के रूप में मनाया जाएगा और इसका शुभारंभ भारत के प्रधानमंत्री माननीय श्री नरेंद्र मोदी जी ने सन 2014 में किया था। सरदार पटेल की 138वीं जयंती के मौके पर हमारे माननीय प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी ने वल्लभ भाई पटेल को समर्पित एक स्मारक स्थल व विशालकाय प्रतिमा के निर्माण का शिलान्यास 31 अक्टूबर 2013 को किया था। यह प्रतिमा गुजरात के नर्मदा जिले में सरदार सरोवर बांध के नज़दीक है।
प्रतिमा के निर्माण का कार्य मध्य अक्टूबर 2018 में संपन्न हो गया था तथा उसके बाद 31 अक्टूबर 2018 को सरदार पटेल की 143वीं जयंती के अवसर पर इस भव्य प्रतिमा का उद्घाटन भारत के माननीय प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी द्वारा किया गया तथा जाना जाता है ये विश्व की सबसे ऊंची प्रतिमा है जिसकी ऊंचाई 182 मीटर है। यहाँ इस स्मारक स्थल पर सरदार पटेल की विशालकाय प्रतिमा के अलावा यहाँ संग्रहालय है, ऑडियो विजुअल गैलरी भी है जो कि सरदार वल्लभ भाई पटेल को समर्पित है। वर्ष 2014 से सरदार पटेल की जयंती जो पहली बार मनाई गई थी उसमें रन फॉर यूनिटी और विभिन्न कार्यक्रम देश के विभिन्न हिस्सों में किए गए थे ताकि उनके योगदान को हम जनता तक पहुँचाएँ। हमें स्मरण रहे कि उन्होंने हमारे देश के राष्ट्रीय एकीकरण के लिए कितना योगदान दिया था। 2014 के बाद से प्रत्येक वर्ष 31 अक्टूबर को राष्ट्र एकता दिवस के बारे में जागरूकता बढ़ाने और सरदार पटेल को याद करने के लिए राष्ट्रव्यापी मैराथन का भी आयोजन किया जाता है। इस दिवस के साथ देशवासियों को राष्ट्रीय एकता का संदेश पहुंचता है जिसे सभी राष्ट्रीय एकता का महत्व समझते हैं। इस मौके पर देश के विभिन्न स्थानों में अनेक कार्यक्रम किए जाते हैं, साथ ही लोग देश की एकता और अखंडता बनाए रखने के लिए शपथ भी लेते हैं। इस वर्ष राष्ट्रीय एकता दिवस सरदार वल्लभ भाई पटेल की 146वीं जयंती के रूप में 31 अक्टूबर 2021 को केवड़िया गुजरात में मनाया जा रहा है। इस वर्ष समारोह के हिस्से के रूप में राष्ट्रीय एकता दिवस मोटरसाइकिल रैली का आयोजन किया जा रहा है जो देश के चार दिशाओं से आरंभ होकर के और 31 अक्टूबर को जो वहाँ परेड है उसमें हिस्सा लेगी। इस वर्ष उत्तर की तरफ से J&K राज्य से रैली आरंभ होगी, दक्षिण की तरफ से तमिलनाडु से, पश्चिम में गुजरात से और पूर्व में त्रिपुरा राज्य को चुना गया है जो देश के इन चार हिस्सों के दूरस्थ ग्रामों से आरंभ करके और केवड़िया में पहुंचेंगे। ये त्रिपुरा पुलिस का चुनना हमारे लिए एक गर्व और हर्ष की बात है। इसी श्रृंखला में त्रिपुरा पुलिस के 25 मोटरसाइकिल चालकों की मोटरसाइकिल रैली का कल से देश के विभिन्न स्थानों राज्य के विभिन्न स्थानों से आरंभ करके और सबरूम मेथी सेतु सहित स्थान से अगरतला में कल पहुँचे हैं और आगे की यात्रा जो है माननीय मुख्यमंत्री महोदय के फ्लैग ऑफ करने के पश्चात केवड़िया के लिए रवाना होंगे। केवड़िया तक की दूरी लगभग 3,200 से 3,500 किलोमीटर के बीच की पड़ेगी और इस बीच में ये आसाम, वेस्ट बंगाल, बिहार, उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश, अन्य राज्यों से होकर के गुजरेंगे गुजरात के केवड़िया पहुंचने से पहले। ये रैली कई भारत के मुख्य शहरों और भारतीय स्वतंत्रता संघर्ष में ऐतिहासिक महत्व रखने वाले स्थानों से भी गुजरेगी जिसमें मुख्यतः बदरपुर, गुवाहाटी, अलीपुरद्वार